यार तुमने कभी सोचा है जब पूरी क्लास शांत होती है तब हमारा पेट बोलता है गुर्र। ये अनाउंसमेंट करता ही क्यों है? और हाँ, सिर्फ भूख लगने पे ये नहीं होता, जब हमारा पेट टनाटन भरा होता है तो भी ये गुर्र की आवाज आती रहती है। तो देखो क्या होता है, हमारा पेट खाली हो या भरा हो वो हमेशा अपने काम करते रहता है, और काम करते वक्त मसल भी मूवमेंट करती रहती है, और इसी मूवमेंट को हम पेरिस्टालिसिस कहते हैं। अरे भाई, पेरिस्टालिसिस किस बला का नाम है? इमेजिन करो एक टूथपेस्ट जिसको हम दबा दबा के निकालते हैं। बस वैसे ही हमारे इंटेस्टाइन और पेट भी फूड को दबा दबा के धक्के देता है, और इसी धक्केबाजी में गैस और हवा निकलती रहती है, तभी तो आती है गुर्र की साउंड। और इसी गुड़ गुड़ को साइंस में बोलते हैं बो बो बो। 110वीं बार ट्राई कर रहा हूँ भाई, मुझसे नहीं हो पा रहा है, तुम ही कर लो।